कभी सोचा है आखिरी सांस से पहले वो अजीब सी घरघराहट क्यों आती है? क्या वो आत्मा की चीख है या शरीर का कोई सीक्रेट सिस्टम? इसे कहते हैं डेथ रैटल। जब इंसान मौत के बहुत करीब होता है तो दिमाग धीरे धीरे बंद होने लगता है, सांस लेने की ताकत खत्म हो जाती है और गले में जमा लार और म्यूकस बिना किसी कंट्रोल के कंपन करने लगते हैं। वही कंपन वो अजीब सी आवाज बन जाता है जो डरावनी भी है और सच्ची भी। कुछ लोग मानते हैं कि डेथ रैटल वो पल होता है जब आत्मा शरीर छोड़ने की तैयारी कर रही होती है। साइंस के पास इसके जवाब हैं, लेकिन रूह की दुनिया के अपने राज्य हैं। ऐसे ही रहस्यमयी और डरावने फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मौत हमेशा एक कहानी छोड़ जाती है।